on the island. Now we are going to do the third activity, which is a boat activity, speedboat activity. So let's go do with us. चाहता वस्तु का ना बड़ा मजा पिता की भाइयों देखो बड़ा ही मजा आ रहा है ये भाइयों ये देखो थाईलैंड बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है भाई इसकी बीचेस की और बात ही कुछ और है जेट स्की में मजा ही कुछ और है बड़ा मजा आ रहा है भाइयों नहीं ना इसमें उसको बोलते हैं डीप हमसे पूछा पहले हमको समझ नहीं आया बड़ा सही है is Korean.
no. Jerry, say hi to Jerry and Hi, Jeria. Hi, Jeria. talk something in Korean. 제리야 안녕. 나는 한국인이야. 잘 있지? Good, thank you, brother. ये जगह आनी चाहिए। स्पीड बोट से होते हुए वापस आए। लंच के लिए हम जा रहे हैं इस वक्त। बड़ा मजा आया। अंडर वाटर, मोटर बाइक और क्या था, ओशन, बनाना, ये सब इंजॉय किया। अभी जो है ना हम कोरल आइलैंड पे मौजूद है, जो कि पताया सिटी में है। हम 4 एक्टिविटीज़ करके वापस आ गए हैं। उसमें सबसे बेस्ट जो हमें लगा वो स्पीड बोट था। इसके अलावा जो है ना अंडर सी वाटर का भी एक्टिविटी था, वो भी हम करके आ गए। अभी हम दोबारा होटल की तरफ जा रहे हैं अपने लंच के लिए।